Good morning, student. Welcome in your science class. So I am going through the chapters number 2 of your science book, and from the chapters 2, in the previous video we have complete the half portions of the chapter. So up to branches we have completed, and in today's video I discuss about the next topic. So our today's first topic is the leaf. Okay, so leaves are of different shapes and sizes. They are long and narrow. So all of you see this picture here. Here is given some different type of leaves, and these all leaves are different in their size and shapes. Some leaves are long in size, some leaves small in size, some leaves are broad in shape, and some leaves are narrow. So while some are round, this is quite round shape, and some are small, this one small in size. Some even their margins are different. This is called the margin. This is called the margin. So look at the children, look at this picture. In the this leaves, the margins are different according to their shapes. Some are straight, while the some are uneven. However, the most leaves are green in color. So one is the same thing for all the leaves, that is the color. Their shapes and sizes are different, but their color is same, that is green. So we all know that the most of the leaves of the plants are green in color. Okay, now the different types of leaves: banana leaf, rose leaf, paper leaf, mango leaf, coconut leaf, and the neem leaf. Okay, so these all leaves are different by their shape, sizes, and also the margins. This is the margins. Now with this para we know the different parts of the leaf. The flat and broad portion of a leaf is called leaf blade. Okay, so what is the leaf blade? Underline this two sentence, this two sentence. The flat and broad portion of a leaf is called the leaf blade. The line going through the center of the leaf is called main vein. See this picture. Okay, see this picture. This is a flat part. The portions of the leaf is the flat and broad. This portion of the leaf is known the leaf blade. Okay, so this is leaf blade. Which portions? These entire portions of the leaf that is broad inside, this is called the leaf blade. Okay, and the line, see this picture, the line which is going through the middle part of the leaf and center of the leaf is called main vein. See, this is the main vein, and a lot of small vein from a network of veins. See, so from the main vein there are so many small veins arise. This is the side veins. Okay, तो क्या देख रहे हैं हम लोग? पहले देखो जो लीफ है, जो इसका जो बड़ा वाला पार्ट है, होल एंटायर पार्ट, इसको क्या बोलते हैं? लीफ ब्लेड. नाउ द विच लाइन इज गो थ्रू द मिडल ऑफ द लीफ, जो लीफ के मिडिल से गया है उसको बोल रहे हैं मेन वेन. ताकि की बोलते हैं मेन वेन. এবং মেইন ভেইন থেকে যে ছোট ছোট লাইনস গুলো বেরাচ্ছে, তো উইচ স্মল
lines arise from the main vein, जो line middle vein से निकले उसको क्या बोलते हैं side vein और network of the vein, मतलब एक network जैसा channel जैसा ये create करते हैं. Okay? Now the stalk of the leaf is called petiole. This portion. What is the stalk? So see, this is the stem of the plant. This portion is the stem of the plant and this is leaf. So by which part the leaf attach with the stem? Gacher je ongsho ta dara pata gacher kander sathe jukto thake. This part ke help se जो पेड़ के जो प्लांट के जो पत्ता होता है वो मतलब ये जो स्टेम होता है उसके साथ अटैच है. देखो इस पार्ट से मिडिल में यहाँ पे थोड़ा सा गैपिंग है, ये स्टेम है और ये लीफ है. तो लेकिन स्टेम और लीफ किस पार्ट से जुड़ा हुआ है? एक मिडिल में छोटा वाला है इससे जुड़ा हुआ है. ये जो छोटा वाला पार्ट है इसको बोलते हैं स्टॉक और पिटियोल. ओके, बाई विच पार्ट द लीफ अटैच विद द स्टेम ऑफ द प्लांट, this part is also known as the petiole as well as the stalk. Okay, now so this drawing is very much important. All of you practice this drawing also, the leaf and the different parts of the leaf. Okay, now on the underside of the leaf a tiny pores means holes, pores ka means holes, called stomata. दे अलाउ द एक्सचेंज ऑफ गैसेस. सो जो ऊपर वाला पार्ट है वो हम लोग अपने आँख से देख सकते हैं बाहर से. सो वी सी द लीफ अपर पार्ट फ्रॉम द आउट साइड, बट अंडर साइड ऑफ द लीफ इसके नीचे वाला जो पार्ट है उस मतलब नीचे में हम देख नहीं पाते हम लोग ऊपर से, उसमें क्या होता है छोटे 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 होल्स रहते हैं. ठीक है, उसको बोलते हैं स्टोमाटा. और इस होल स्टोमाटा इस होल्स की हेल्प से प्लांट क्या करते हैं अपने ब्रीथिंग मतलब एक्सचेंज ऑफ गैसेस, एक्सचेंज मतलब बदल करना, ट्रांसफर करना, मतलब बाहर की जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्लांट को जरूरी है. वी ऑल नो दैट, आई होप ऑल ऑफ यू नो दिस थिंग दैट प्लांट्स नीड कार्बन डाइऑक्साइड फॉर मेकिंग फूड. सो दिस कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स टेक फ्रॉम द एटमोस्फियर विद द हेल्प ऑफ दिस टाइनी पोरस means stomata. Okay, and after making the food during the photosynthesis the plant release the oxygen gas and which gas release through the stomata. Okay, so that means the plant complete their breathing with the help of the stomata. Okay, now next topic is the function of the leaf. लीफ का काम क्या है? हाउ वाई द लीफ इज इम्पॉर्टेंट फॉर अ प्लांट, लीफ क्यों प्लांट के लिए इतना इम्पॉर्टेंट है? सो द मेन फंक्शन ऑफ द लीव्स इज टू मेक फूड फॉर द प्लांट. दिस इज द मेन फंक्शन ऑफ द लीफ फॉर द प्लांट. तो लीफ की मेन फंक्शन क्या है? खाना बनाना. क्यों? और खाना इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग फॉर प्लांट. Without food, the plants cannot survive. तो खाना के अलावा कोई भी नहीं जिंदा रहता. तो जो खाना जो मेन काम है वही प्लांट के लिए कौन करते हैं? लीफ करते हैं. ठीक है, कैसे करते हैं? देखो, the leaves used water, carbon dioxide from air and sunlight and chlorophyll to make their food. मतलब जैसे हम लोगों को खाना बनाने के लिए बहुत सारा चीज़ की ज़रूरत होता है ह्यूमन बींग्स की, इंसानों को, जैसे कि फ्रूट्स वेजिटेबल्स की और मसाला की और गैस की, ऐसे बहुत सब चीज़ मिला के हम लोग अपने खाना बनाते हैं. ठीक है, तो ऐसे ही प्लांट को भी अपना खाना बनाने के लिए कुछ इम्पॉर्टेंट चीज़ ज़रूरी चीज़ चाहिए. क्या क्या है वो इम्पॉर्टेंट थिंग? वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड, सनलाइट, क्लोरोफिल. दिस ऑल थिंग्स आर वेरी मच नेसेसरी फॉर प्लांट्स फॉर मेकिंग द फूड. ओके, this process is known as the photosynthesis. This process is known as the photosynthesis. So photosynthesis, what is the photosynthesis? The photosynthesis is the process by which the green plants make their food by using water, carbon dioxide, sunlight and chlorophyll. These all things first the plant collect in different ways and then it put together with the presence of the sunlight and they make the food by the process of the photosynthesis. Okay, so photo means light,
फोटो मीन्स लाइट एंड सिंथेसिस, मतलब पुटिंग टुगेदर, एक साथ में करना. फोटो मीन्स लाइट. एज दिस प्रोसेस ओनली हैपन विद द प्रेजेंस ऑफ द लाइट, दैट्स व्हाई दिस प्रोसेस इज नोन एज द फोटोसिंथेसिस. ये जो प्रोसेस है ये केवल मात्र सिर्फ लाइट की प्रेजेंस में ही होता है, सनलाइट की प्रेजेंस में, बिकॉज द सनलाइट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. दैट्स व्हाई इस प्रोसेस की नाम है फोटोसिंथेसिस. ओके, नाउ द फूड मेड बाय द लीव्स आर सेंट टू द ऑल पार्ट्स ऑफ प्लांट थ्रू द स्टेम. सो नाउ लीफ का काम है खाना बनाना, तो लीफ खाना बनाना हो गया लीफ का. फिर उस खाने को सब डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचाना किसका काम है, स्टेम का. ठीक है, तो मतलब एक चीज में सबको ही हेल्प कर रहे हैं. देखो जैसे हम लोग इंसानों में भी, तुम लोग देखो हम लोग के घर में जो मम्मी खाना बनाती है तो कोई भी खाना बनाते हैं, लेकिन उसके लिए मम्मी को हम लोग कलेक्ट करके सब कुछ देते हैं, क्योंकि पापा अंकल जो भी है बाजार से सब कुछ लाके देते हैं, हम लोग दुकान से खरीद के देते हैं मसाला, तो सब कुछ जब देते हैं फिर मम्मी और जो भी खाना बनाते हैं वो खाना बना सकते हैं. ऐसे करके लीफ भी खाना बनाते हैं प्लांट के लिए, लेकिन उसके लिए सब कोई उसको हेल्प करते हैं, जैसे कि रूट उसको हेल्प करते हैं. हाउ द रूट हेल्प द प्लांट, बिकॉज रूट एब्जॉर्ब द सॉइल वाटर एंड मिनरल्स फ्रॉम द सॉइल. रूट क्या करते हैं, मिट्टी के नीचे से वाटर्स और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं. एब्जॉर्ब करके उसका काम ही एब्जॉर्ब करना. फिर वो क्या करते हैं, स्टेम का काम स्टार्ट हुआ. स्टेम क्या करते, उसी वाटर और मिनरल्स को लेके लीफ तक पहुंचाता है. ये स्टेम का काम है. फिर जब चीज सारा चीज मिल गया लीफ को, तो लीफ खाना बनाने की प्रोसेस स्टार्ट कर देते हैं. एंड आफ्टर मेकिंग द फूड द फंक्शंस ऑफ लीफ इज कंप्लीट. लीफ का काम हो गया. अब फिर किसका काम है, स्टेम का. स्टेम क्या करते, उसी बनाया हुआ खाने को प्लांट की डिफरेंट पार्ट पे लेके पहुंचता है. ठीक है, नाउ द प्लांट थ्रू द स्टेम द रिमेनिंग स्टोर्ड इन फ्रूट्स रूट्स स्टेम्स एंड सीड्स. This remaining stored in fruits, the remaining मतलब जो एक्स्ट्रा हो जाता है हम लोग की जो है. देखो इंसान में भी ये होता है, जो एक्स्ट्रा खाना बनता है वो क्या हम लोग फेंक देते हैं, नहीं, वो हम लोग स्टोर करके रखते हैं रेफ्रिजरेटर में या तो कहीं पे, उसको हम लोग वापस थोड़े एक दिन बाद खाते हैं या तो किसी को दे देते हैं खाने के लिए, तो मतलब उसको स्टोर करके रखते हैं. ऐसे ही प्लांट पे भी जो लीफ जितना सारा खाना बनाते हैं उस सारा प्लांट को नहीं चाहिए, जितना उसको चाहिए. हाउ मच दे नीड दे टेक दे एब्जॉर्ब एंड रिमेनिंग द एक्स्ट्रा फूड जो बच जाता है. वो एक्स्ट्रा फूड क्या होता है, प्लांट की डिफरेंट पार्ट पे जाके वो स्टोर हो जाता है. कोई कोई प्लांट पे वो रूट में जाके स्टोर होता है, कोई कोई प्लांट में वो स्टेम में जाके स्टोर होता है, कोई कोई प्लांट पे वो लीफ में स्टोर होता है, ऐसे बहुत सारे प्लांट है जो सीड में स्टोर होता है. मतलब अलग अलग प्लांट में वो अलग अलग पार्ट पे जाके एक्स्ट्रा जो रिमेनिंग फूड से वो स्टोर हो जाता है. और कौन सा फॉर्म में स्टोर होता है, एज अ स्टार्च फॉर्म. उसको जो एक्स्ट्रा रिमेनिंग फूड है प्लांट की, उसको क्या बोलते हैं, स्टार्च, मतलब ग्लूकोज. ओके, सम प्लांट्स ओके थ्रू द रिमेनिंग स्टोर्ड इन फ्रूट्स roots, stem and seeds. Some plants store food in their leaves such as onion and spinach. So we all eat these two things, onion and spinach. Spinach का मतलब होता है पालंग, तो पालंग और onion हम लोग खाते हैं. तो ये जो खाते हैं हम लोग, ये actually कौन सा part है plant की, leaf वाला part. ठीक है, तो onion plant और spinach plant कि जो एक्स्ट्रा फूड है स्टार्च है, वो बहुत ही प्रोटीन रहते हैं उसमें, वो हम लोगों के लिए भी बहुत मतलब अच्छा हेल्थ के लिए. तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जिस प्लांट की जिस पोर्शन में एक्स्ट्रा फूड रिमेनिंग होकर मतलब स्टोर होकर रहते हैं, उस पार्ट को हम लोग खाने के हिसाब से खाते हैं. ठीक है, तो जो ऑनियन से जो स्पिनच है, इस प्लांट की एक्स्ट्रा फूड इस प्लांट की पत्ते में जाके स्टोर रहते हैं, इसीलिए हम लोग इसका पत्ता खाते हैं एज अ फूड. Plants take carbon dioxide while making food and release oxygen to our atmosphere. All living things breathe oxygen for their survival. Plants too breathe. मतलब जो plants take carbon dioxide for making food from the atmosphere and
In turn, the oxygen gas released to the atmosphere, and the which oxygen gas are very much important for all the living organisms like animals, birds, human beings. Okay, so we all are breathe. Now, do you know this portion? All of you should be know. The people in the south use the banana leaf as a plate to eat. तो देखो लीफ का कितना कितना यूटिलाइज करते हैं हम लोग. सारे प्लांट की जो लीफ है उसको अलग अलग तरह से हम लोग यूज करते हैं. मतलब जो लीफ है वो बहुत ही यूजफुल है. प्लांट की जो हर पार्ट है, प्लांट की सारा पार्ट हम लोगों के लिए बहुत यूजफुल होता है. जैसे कि पहले अर्ली डेज में हम लोग क्या करते, बहुत सारा ऑकेशंस में हम लोग ऐसे बनाना लीफ में पहले खाना देते. अभी तो नहीं हुआ, अभी तो बहुत सारा प्लेट्स निकल गया, लेकिन पहले क्या होता था. और अभी मतलब इन द प्रेजेंट साउथ में अभी भी ये रीति चालू है कि वहाँ पे जब भी कोई ऑकेशन होता है तो वो लोग बनाना लीफ के ऊपर खाना सर्व करते हैं. ठीक है. सम यूज द लीव्स ऑफ द मेहंदी पेस्ट टू द कलर देयर हेयर. जो मेहंदी पत्ता होता है वो हम लोग कलर के लिए अपने हेयर पे यूज करते हैं और उसमें हेयर भी अच्छा रहता है. द कैक्टस हैज लीव्स इन द फॉर्म ऑफ थ्रॉन्स. तो कैक्टस का लीव्स नहीं होता है. कैक्टस कहाँ पे ग्रो करते हैं? द कैक्टस प्लांट ग्रो ऑन द डेजर्ट एरियाज. जहाँ पे डेजर्ट है वहाँ पे कैक्टस रहते. तो कैक्टस के क्या रहता है, वो कैक्टस का लीफ नहीं रहते. उसके बदले में कैक्टस का लीफ नहीं रहते, वो थ्रॉन मतलब कटा में वो चेंज हो गया. इन दिस प्लांट फूड एंड वाटर आर स्टोर्ड इन द ग्रीन स्टेम. इसीलिए कैक्टस का जो लीफ नहीं है, इसीलिए कैक्टस प्लांट का जो एक्स्ट्रा फूड होता है वो कहाँ पे जाके स्टोर होता है, उसके ग्रीन स्टेम पे जाके. अंडरस्टूड एवरीवन? नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज द फ्लावर्स. द नेक्स्ट टॉपिक इज द फ्लावर्स. फ्लावर इज द मोस्ट ब्यूटिफुल पार्ट ऑफ अ प्लांट. फ्लावर्स आर ऑफ डिफरेंट शेप्स, साइजेस एंड कलर्स. सो वी सी our surroundings, there are so many beautiful different type of colors flower, and flowers are the most beautiful part of the plant. Flower जो है वो plant की सबसे सुंदर एक part है, क्योंकि जो flowers की color है वो हम लोगों को भी अच्छी लगती है देखने में लिए, और बहुत सारे flowers की जो smell है, sweet smell, वो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है. वो उसकी perfume अच्छे लगते हैं. कोई कोई flower की flowers से perfume होता भी है, बनता भी है. And they grow at the tip of the main part called stalk. Stalk तुम लोगों को मैंने बोला है कि stalk किसको कहते हैं, जो leaf जिस part से attach रहते हैं stem तक. तो उसी stalk से मतलब stalk की एकदम ऊपर वाला part में, tip में, tip मतलब ऊपर वाला part. देखो see, this is the stalk and upper part of the stalk मतलब एकदम ऊपर में जो flower होता है. The sepals protect the flower while it is the bud. जब flower पूरे तरह से नहीं खिलते, when the flower is not fully open, they are called bud. उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कुड़ी. तो जब वो bud में रहते हैं तो उसको protect कौन करते हैं, the sepals. ठीक है. देखो कोई भी पत्ते flowers जब छोटे रहते हैं, open रहते, तो उसको बाहर से एक ऐसे कुड़ी जैसे उसको fold करके रखते हैं, उसको protect करते हैं. जस्ट इनसाइड द सेपल्स आर पेटल्स. उसी के अंदर, सेपल्स के अंदर जो रहते हैं वो उसको बोलते हैं पेटल्स. सी दिस इज द पेटल्स, दिस ऑल आर पेटल्स ऑफ द फ्लावर. तो जब वो पूरे तरह से नहीं खुलते तो उसको पोटेट करके जो रखते हैं बाहर से, उसको बोलते हैं सेपल्स. ओके, दिस इज सेपल्स. द पेटल्स अट्रैक्ट इंसेक्ट एंड बर्ड्स. जो पेटल्स होते हैं मतलब ये, सो कलरफुल पेटल्स ऑफ द फ्लावर्स आर वेरी मच एट्रैक्ट इंसेक्ट एंड द बर्ड्स. इसका जो कलरफुल एट्रैक्टिव कलर होता है, इसका जो फ्रेगरेंस होता है, स्मेलिंग होता है, वो क्या करते हैं, बहुत सारे इंसेक्ट को एट्रैक्ट करते हैं, अपने तरफ खींचते हैं. मेनी फ्लावर्स हैव डिसेंट कलर, अ स्ट्रॉन्ग सेंट एंड प्रोड्यूस अ स्वीट नेक्टर. नेक्टर मतलब होता है मधु. ठीक है. बहुत सारे फ्लावर्स के अंदर जो मधु होता है वो स्वीट होता है, जिसको खाने के लिए मधुमक्खी आता है, हनी बी एंड बटरफ्लाई, दिस ऑल लर्न सक द नेक्टर फ्रॉम द फ्लावर्स. नॉट ओनली लीव्स, द फ्लावर्स ऑफ सम प्लांट्स आर ऑल्सो एडिबल. सो दिस इज द न्यू वर्ड फॉर ऑल ऑफ यू, एडिबल. सो वट इज द एडिबल? द
तो विच पार्ट वी ईट एज अ फूड, प्लांट की जो पार्ट को हम लोग खाने के रूप में खाते हैं, दिस कॉल्ड द एडिबल पार्ट ऑफ द प्लांट्स. ओके, सो इन सम प्लांट्स वी ईट रूट, दैट मीन्स द रूट इज द एडिबल पार्ट ऑफ दैट प्लांट. एंड सम प्लांट्स वी ईट द फ्लावर्स एज अ एडिबल, लाइक कॉलीफ्लावर, ब्रोकोली, दिस ऑल अ फ्लावर ऑफ द प्लांट. जो हम लोग खाते हैं गोभी, ब्रोकोली, ये सारा एक्चुअली कौन सा पार्ट है? प्लांट की फ्लावर वाला पार्ट. ठीक है, एंड दिस पार्ट आर ऑल्सो नोन एज द एडिबल पार्ट. ओके, सो इफ द क्वेश्चन इज कम, नेम वन फ्लावर दैट वी आर ईट, और नेम वन फ्लावर दैट आर एडिबल. ओके, सो क्या क्या होगा? ब्रोकोली एंड द कॉलीफ्लावर. ओके, सो दिस एग्जाम्पल्स आर वेरी मच इंपॉर्टेंट, ऑल ऑफ यू अंडरलाइन दिस examples. Now the functions of the flowers. So every part of the plant has their do their own function. जो जैसे हम लोगों की बॉडी में जो लेग्स है, जो हैंड्स है, वो अलग अलग पार्टों के अलग अलग फंक्शंस होती है, ऐसे सेम थिंग प्लांट में भी है. द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द प्लांट डूइंग द डिफरेंट फंक्शंस फॉर द प्लांट. अलग अलग पार्ट प्लांट के लिए अलग अलग काम करते हैं. ठीक है, फ्लावर्स का काम क्या है? देखो, फ्लावर्स मेनली हेल्प इन द रिप्रोडक्शन ऑफ प्लांट. हाउ इट हेल्प द रिप्रोडक्शन? फ्लावर्स कैसे रिप्रोडक्शन में हेल्प करते? बिकॉज द फ्लावर्स टर्न इनटू द फ्रूट्स. फ्लावर्स से फ्रूट्स होता है, एंड इनसाइड द फ्रूट्स देयर आर सम सीड्स. फ्रूट्स के अंदर क्या रहते? सीड्स रहते. और वी ऑल नो दिस थिंग दैट द फ्रॉम सीड्स द बेबी प्लांट ग्रोज. If we have planted this seed into the soil and poured the water into it, and it gets enough water, sunlight, and oxygen, carbon dioxide, everything, then it grows into a new baby plant. तो हम लोग को पता है कि जो seeds है उसको अगर हम लोग soil पे जाके plant करते हैं और उसको सही तरह से उसका care करते हैं, उसमें water देते, पानी देते हैं, और वो ठीक अमाउंट पे उसको एयर मिलता है, लाइट्स मिलते, तो देन फ्रॉम दिस सीड्स द न्यू प्लांट कम आउट. तो उस सीड से फिर नया प्लांट निकल के आता है. सो प्लांट्स मेनली किस में काम करते हैं? रिप्रोडक्शन. तो रिप्रोडक्शन मतलब नया प्लांट तैयारी होने में हेल्प करते हैं. दे बिकम फ्रूट लेटर ऑन एंड फाइनली द सीड्स. जो मैंने अभी बताया, फ्लावर्स से क्या होता है? फ्रूट्स होता है, एंड देन फ्रूट से सीड मिलता है. The seed grow into a new plant. See this picture. In this picture has shown how the baby plant grows from a seed. This is the seed. Now every seed, inside the every seed there is a one baby plant. This is called the seedling. Seed के अंदर जो छोटा सा baby plant रहते हैं उसको बोलते हैं seedling. इसको अगर हम लोग soil में जाके plant करते हैं और फिर उसमें से थोड़ा थोड़ा पानी डालते तो उसमें से नया plant निकल के आता है. ओके, नाउ द नेक्स्ट पार्ट ऑफ अ प्लांट इज द फ्रूट्स. फ्लावर चेंजेस इनटू द फ्रूट्स. फ्रूट्स डिफर इन द कलर्स, शेप्स एंड साइजेस. सम फ्रूट्स आर सॉफ्ट एंड फ्लेसी, अदर आर हार्ड एंड ड्राई. दे हैव डिफरेंट टेस्टर्स ऑल्सो. सो हियर इज गिवन सम डिफरेंट टाइप ऑफ फ्रूट्स. अबाउट द फ्रूट्स, I hope all of you know a little bit. Some fruits are very much ripe and fleshy and juicy. They like a mango and pomegranate, apple, banana, jamun, jackfruit. This all are very much ripe, and when they are ripe, so this is a very fleshy and the juicy. Okay, इसमें बहुत सारा मतलब ये सारे जो fruits हैं ये बहुत ही soft होते हैं. लेकिन ऐसे बहुत सारे फ्रूट्स है जो कि हार्ड है और ड्राई है. ड्राई फ्रूट्स कौन सा है? ड्राई फ्रूट्स, ऑल ऑफ यू नो द ड्राई फ्रूट्स. यस, द ड्राई फ्रूट्स इज द अखरोट, नाउ डेट. दिस ऑल आर एग्जाम्पल ऑफ द ड्राई फ्रूट्स. ओके, डेट्स मतलब खजूर जिसको हम लोग बोलते हैं, अखरोट जो होते हैं, फिर काजू, किशमिश, ये सारे जो है वो क्या है? वो बहुत ही ड्राई फ्रूट्स में आता है. Now the next thing is the seeds. Fruits have seeds inside them. Some fruits such as the mango or peach have only one seed inside them. Okay, so some
fruits have only one seed inside it, and some fruits are many or several seeds inside them. For as an example, the one seed mango has only one seed. Mango जो fruit है उसके अंदर सिर्फ एक ही seed रहते हैं. और पीच, पीच में भी एक सीड रहते हैं. डेट, उसके अंदर भी एक सीड रहते हैं. लेकिन ऐसे बहुत सारे फ्रूट्स हैं जैसे कि गुआबा, पपाया, देन वाटरमेलन, पोमोग्रेनेट, दिस ऑल आर मेनी सेवरल सीड इनसाइड देम. ये सारे फ्रूट्स हैं, इसके अंदर बहुत सारा सीड्स एक साथ रहते हैं. नाउ द सीड्स ग्रो इनटू द न्यू प्लांट्स. ईच सीड हैज अ बेबी प्लांट इनसाइड इट. जो मैंने पहले ही बता दिया कि हर सीड के अंदर एक छोटा सा बेबी प्लांट रहता है. द बेबी प्लांट बिगिन्स टू ग्रो व्हेन द सीड फॉल्स ऑन द ग्राउंड एंड गेट्स एयर, वाटर एंड वार्मथ. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड जर्मिनेशन ऑफ द सीड. दिस इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. ओके, व्हाट इज द जर्मिनेशन ऑफ द सीड? सो व्हेन द सीड, अंडरलाइन फ्रॉम हियर, व्हेन द सीड फॉल्स ऑन द ग्राउंड and gets air, water and warmth, this process is called germination of seed. Okay, now this thing should be know all of you plant. So from this chapter, which things we are learn? Okay, so we are revise shortly. The plant is also the living thing. The portion of the plant inside soil is the root. That means the plant has mainly two part. One is under the soil, another one is above the soil. So which part is under the soil? This part is known as a root, and the above part of the plant is shoot or stem. Now what is the function of root? The root absorb water, mineral and salts from the soil. Next, what is the function of the shoot? The shoot bears means carry, bears the stem, branches, leaves, flowers and fruits. And the another function of the shoot is it also carries the water and minerals to the leaf. Now the function of the leaves. The leaves make food for the plant. Fruits have seeds inside them. And last, a seed grow into a healthy plant if it come in contact with air, water and sunlight. So children, this is the second chapters of your science book is completed. I hope these two videos are very much help us to understand this chapter properly. Thank you students, have a good day. Bye bye.